नमस्कार दोस्तों। आज एक नए नुस्खे के साथ जिन जिन पुरुष और महिलाओं को छोटे बच्चों को जुकाम खांसी हो, नज़ला हो, छाती में बलगम जमा हो और खांसी काफ़ी लंबे टाइम से हो, उनके लिए एक देसी फार्मूला है। एक बार आप आजमा के देखिए। मगपीपल 30 ग्राम, वंश लोचन 40 ग्राम और सिट्टा मिश्री धागे वाली 50 ग्राम और छोटी इलायची 20 ग्राम, दालचीनी 10 ग्राम। इन सब को पाउडर बना के पाउडर बना के और आधी आधी चम्मच गुनगुने पानी के साथ ले और या शहद के साथ ले। इनका बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको 2 दिनों में बढ़िया इसका असर देखने को मिल जाएगा। और आप कमेंट में बताइए मैं कितना ग्राम लेके आए। जय हिंद, जय भारत।